الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں کچھ چیزیں ذکر کر رہا تھا. یہ چیزیں اس قدر تفصیلی ہیں کہ ان کے اوپر کئی گھنٹوں بات کی جا سکتی ہے اور کئی گھنٹوں میں بات کر چکا ہوں دوسرے کسی سیشن میں دوسرے کسی مقامات پر. بس یہاں مختصراً ذکر کرنا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے احوال ہماری نظر میں ایک مرتبہ گزر جائیں کہ کم از کم ہمیں اتنا پتا ہو کہ کس موقع پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا اعمال کیے اور کیا کیا چیزیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں آئیں اور وہاں پر کیا برتاؤ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین کے لقب سے مشہور تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، آپ کی رضاعت، اس کے بعد دیگر معاملات، بحیرہ راہب سے ملاقاتیں اور دیگر چیزیں، عبد المطلب، حضرت آمنہ، ان کے انتقال اور جو جو صدمے آپ کو پہنچے اور پھر آپ کی کرامات کیا ہوئیں اور کیا کیا چیزیں ہوئیں، ان کو ہم نے مختصراً تھوڑا تھوڑا کر کے ذکر کر دیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام تجارت میں مشہور تھے، یعنی صداقت اور امانت میں مشہور تھے. یہ کوئی اتفاقی اور ایکسیڈنٹل چیز نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان چیز میں مشہور تھے، بلکہ بات یہ ہے کہ مسلم امہ کو اللہ رب العزت نے کچھ چیزیں امتیازی طور پہ دی ہیں اور وہ چیزیں جس جس امت نے استعمال کی ہیں اللہ رب العزت نے ان کو چمکایا ہے، اور جس امت نے ان کو چھوڑا ہے اللہ رب العزت نے ان کو تباہ کیا ہے. جب تاتاریوں نے مسلمانوں پر بغداد پہ حملہ کیا تھا تو مسلمان اس وقت مل کر ایک ریسلنگ کا مقابلہ دیکھ رہے تھے اور ان کی افواج بھی اسی میں لگی ہوئی تھی کہ وہ ایک ٹرینڈ مسلمانوں کا چھوڑ چکے تھے اور ایک اپنے طریقے کے مطابق چل رہے تھے، تو چنانچہ مسلمانوں کو تباہ کیا اللہ رب العزت نے جب انہوں نے یہ طریقہ کار چھوڑ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عین شباب کی حالت میں جب تجارت فرمائی ہے تو اس کے پیچھے ہمیں ایک پیغام دینا ہوتا ہے کہ ہم اپنی تجارت کی اقدار کو، ان کی ویلیوز کو صحیح کریں، اس کو دیکھیں کہ ہم تجارت کن بنیادوں پہ کرتے ہیں. ہم سمجھتے صرف اتنی سی بات ہے کہ بھئی یہ دین ہے نماز پڑھ لینا، یہ دین ہے روزہ رکھ لینا، یہ دین ہے زکات دے دینا، اور یہ دین ہے حج کر لینا. بس اس کے بعد دین کیا ہے ہمارا اس سے واسطہ نہیں ہوتا. ہم اپنی تجارت کے اندر، اپنے معاملات کے اندر دین کو دخل نہیں دینے دیتے اور نہ ہی اس کے بارے میں کچھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. حالانکہ تجارت، اب آپ کا کام، آپ کسی کو اپنے پاس ملازم رکھتے ہیں، آپ کسی کو ٹی اے ڈی اے دیتے ہیں، آپ کسی کے ساتھ اجرت کا معاملہ طے کرتے ہیں، کسی کو نوکر رکھتے ہیں، کسی کو کرایہ پر رکھتے ہیں، کسی کو کرایہ پر زمین دیتے ہیں، کسی کو اپنے پاس ملازم رکھتے ہیں، اس کے لیے شریعت نے کیا پیوز طے کیے ہیں، کہ کیا اصول ہیں، کون سے اصول ہیں جن اصولوں کی بنیاد پر آپ نے کسی کو ملازم رکھنا ہے، کون سے اصول ہیں جس کی بنیاد پر آپ نے کسی کو ٹرمینیٹ کرنا ہے، کون سے اصول ہیں جس کی بنیاد پر آپ نے کسی کو نوکری سے نکالنا ہے، کام سے نکالنا ہے، وہ کون سے اصول ہیں. وہ اصول کام سے پہلے طے ہونا ضروری ہے. یہ شرعی اقدار ہیں، یہ ویلیوز طے کرنا ضروری ہے. اور اس طریقے کی بہت سی چیزیں ہیں اور بڑی اہم اور دلچسپ چیزیں ہیں جس کو سمجھنا ہر آدمی پہ ضروری ہوتا ہے کہ ہم ڈاکٹر بن جاتے ہیں لیکن علاج کی جو ویلیوز ہیں وہ ہمیں نہیں پتا ہوتی، نہیں ہوتے عام طور پہ. ہمارے جہاں بھی ہم نے سرویز کیے یا دفتروں میں دیکھا، بہت سے ایسے اصول ہیں کہ جو شریعت سے بالکل متصادم ہیں. ماشاءاللہ پگڑی پہنی ہوئی ہے، داڑھی ٹوپی والے لوگ ہیں، لیکن ان کے جو آپس میں ملازمت کے اصول ہیں، وہ ملازمت کے اصول نہ شرعی اصولوں کے مطابق ہیں اور نہ دنیاوی قوانین کے اصول کے مطابق ہیں. کیوں جی، میں اپنے کاروبار کا سیٹ ہوں، میری مرضی میں جو مرضی رکھوں، اور میرا ملازم ہے بیچارہ، وہ مجبور ہے. اور جب یہ معاملہ ہوتا ہے تو پھر ملازم بھی ڈنڈی مارتا ہے،
और जब मुलाजिम डंडी मारते तो मालिक को तकलीफ होती है, परेशानी होती है। क्यों जी? पहले आपने उसूल सेट नहीं किए। चुनाचे मालिक अपने मुलाजिमों से तंग होता है, मुलाजिम अपने मालिक से तंग होते हैं। मालिक समझ रहे थे हम बहुत अच्छा कर रहे हैं और मुलाजिम कह रहे हैं कि मेरे साथ बहुत जुल्म हो रहा है। मुलाजिम कहते हैं मेरे जैसा मुलाजिम नहीं है, लेकिन मालिक कहते यार इस जैसा दो नंबर आदमी कोई नहीं। इस नोयत की चीजें होती हैं और बहुत सी चीजें तरगीबी हैं, तरहीबी हैं, लेकिन ऐसी चीजें जरूरी हैं। बहरहाल ये तो मेरा मौजू नहीं है, लेकिन ये इंतहाई अहम और जरूरी है। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत मिलने से पहले जो सैयदना खदीजा रजी अल्लाह तआला से जो मुआहिदा किया, वो मुआहिदे की एक एक शिक अदा की कि मैं आपका माले तिजारत लेकर जाऊंगा, इन शराइत पर लेकर जाऊंगा। ये तिजारत मुजारबत की बुनियाद पर थी और इसमें मेरा मुनाफा इतना होगा और मुनाफे की शरह ये होगी, इस हिसाब से आप मुझे मुनाफा देंगे। अगर मुनाफा इससे ज्यादा हो गया तो उस सूरत में मैं कुछ नहीं लूंगा। और शरीयत के आगे उसूल बताए हैं नबूवत मिलने के बाद कि इस जगह पर आप एक्स्ट्राऑर्डिनरी मुनाफा ले सकते हैं। लेकिन यहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तय किया कि ये मामला हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला का माल इतना ज्यादा था जितना पूरे कुरैश का सामान था, इतना कुरैश का सामान और उतना ही हजरत खदीजा का सामान, यानी बकिया सारे सरदारान 200 सरदारान थे उनका माल एक जितना और उतना ही माल हजरत खदीजा का था, यानी इतना बड़ा माल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर गए। और सफर तिजारत के अंदर जो अजीब व गरीब वाकयात हुए, मैसरा हजरत खदीजा का गुलाम था, ये बाद में आपके हाथ मुसलमान हुआ और बड़ी अजीम शान शहादत की मौत इनको मिली, इंशाल्लाह मैं जिक्र करूंगा। तो मैसरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और हजरत खदीजा को वापसी पे आके बताया, लेकिन फरमाते हैं कि मैं रास्ते में देखता था कि मैं चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंटनी के साथ था, तो जहां आप जाते थे वहां साया रहता, जहां से आप हट जाते वहां पर धूप आ जाती। ये बड़े अजीब व गरीब हालात। फिर रास्ते में नस्तूरा एक राहिब था, उससे मुलाकात हुई और नस्तूरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठा और बैठकर मैसरा से कहा कि क्या इनकी आंखों में जो सुरख सुरख डोरे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें जब यूं बंद होती थी तो एक नीचे से डोरा ऊपर आता था, यानी एक धागा ऐसा था कि जो ऊपर आता था और फिर वो नीचे चला जाता। हर आदमी की आंख में नहीं होती ये चीज, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे हम पाकिस्तानी हैं आमतौर पर सबकी आंखें एक जैसे भूरे रंग की होती हैं, सियाह रंग की होती हैं, लेकिन दूसरे मुल्कों में जाएं तो आमतौर पर लोगों की आंखें किसी की नीली होती हैं, किसी की सब्ज होती हैं और कुछ लोग लेंसेज इस्तेमाल करते हैं, वो एक अलग बात। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में नीचे की तरफ ऐसा तो सुरख रंग की डोरियां जैसे आंखों में मौजूद हैं, तो वो डोरी आप जब आंख बन के खोलते थे तो वो सुरख डोरी ऊपर आती थी और फिर नीचे चली जाती थी थोड़ा थोड़ा करके, तो जो कि वो काले डेले पर नहीं आती थी तो नजर पर कुछ असर नहीं पड़ता था। तो उसने मैसरा से पूछा, क्या ये सुरख डोरे आपके हमेशा से आंखों में रहते हैं या अभी सफर की थकान की वजह से कुछ ऐसा महसूस हो रहा है? कहा नहीं, ये डोरे हमेशा आपकी आंखों में रहते हैं कि जब भी आप आंख ऊपर नीचे करते हैं तो ये सुर्ख डोरे नजर आते हैं और वाजे तौर पे महसूस होते हैं कि देखने वाले को नजर आते हैं कि आंख बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो नसूरा कहने लगा कि ये तो आने वाले वक्त का पैगंबर है। और भी बहुत सी बातें। एक मरतबा शाम के सफर के अंदर एक शख्स ने कहा कि वे ये माल कितने का है? आपने फरमाया कि ये माल इतने का है। तो उसने कहा कि ठीक है, तुम लात और उज्जा की कसम खाओ कि ये माल इतने का है। आपने फरमाया वल्लाह मैंने कभी भी लात और उज्जा की कसम नहीं खाई और न ही मैं इनकी कसम खाने को दुरुस्त समझता हूं। और तो उस शख्स ने कहा कि वाकयतन न वो इस काबिल है कि उनसे कसम ली जाए, न वो इस काबिल है कि उनका नाम जबान पे बतौर कसम लिया जाए। कसम के तौर पे लिया जाएगा तो अल्लाह का नाम लिया जाएगा। और भी वाकयात हैं। आप अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाए तो मैसरा समझ चुके थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई खास इंसान हैं, आम लोगों की तरह कोई आम इंसान नहीं है। चुनाचे मैसरा के दिल में थी, क्योंकि हजरत खदीजा मालदार औरत थी नंबर एक, नंबर दो सुलझी हुई समझदार थी और वो पहले दो शोहर उनके इंतकाल हो चुके थे और इन दो शोहरों के बाद कई बड़े बड़े सरदारान ने निकाह की पेशकश की थी जिसको हजरत खदीजा ने ठुकरा दिया था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ देकर मैसरा ने ये सोचा, हलबिया में लिखा है कि उन्होंने कहा कि चूंकि मुनाफा तीन गुना हुआ था, सैयदना खदीजा का मुनाफा
तीन गुना मतलब यानी 100 रुपए के ऊपर 300 रुपए मुनाफा हुआ, यानी इतना 3 गुना मुनाफा हुआ। और ये आपकी ईमानदारी के ऊपर कि आपने माल के अंदर कोई चीज इस्तेमाल नहीं की, ये एक अलग मौजू है और बड़ी तफसील तलब चीज है। हजरत मैसरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शेयर्स किया कि आप ऐसा कीजिए कि आप जाएं और जाके पहले बताएं, क्योंकि अरब में दस्तूर था कि जब भी काफिला आता था तो वो एक मंजिल पीछे रुक जाता था। एक मंजिल का मतलब ये है कि आमतौर पर काफिले पहले ये तय करते थे कि हमने एक दिन में कितना चलना है, और फिर उस चाल के मुताबिक चलते थे और उस जगह तक पहुंच के कयाम करते थे। काफिले के आगे आगे एक काफिला होता था, एक गिरोह होता था, और काफिले के पीछे एक गिरोह होता था। जो आगे का गिरोह होता था वो वहां पे रुक जाता था, और जो पीछे का गिरोह होता था एक खास मकाम पे आके मिल जाता था। और फिर जब चलना होता तो ये काफिला, ये पहले वाला गिरोह था, चंद सिपाही थे, ये आगे चले जाते और फिर ये काफिला चलना शुरू होता। ये एक मंजिल तय करता तो पीछे से जो रदीफ का काफिला होता है वो आया करता था। इससे ये होता था कि आगे वाले देख लेते थे कि आगे कोई डाकू और राजदन तो नहीं है, और पीछे वाले देख लेते थे कि काफिले का कोई सामान या कोई फर्द पीछे रह गया हो नींद की वजह से या किसी वजह से, तो वो इसको साथ लेके आ जाते थे। तो काफिला एक मंजिल के फासले पे था, तो मैसरा ने कहा कि आप जाएं और जाके हजरत खदीजा को बताएं कि आपके माल में इतना मुनाफा और इतना इतना ये हुआ है, ताकि वो खुश हो जाएं। मैसरा का बयान है कि मैं भेजना इसलिए चाहता था कि हजरत खदीजा आपके औसाफ को पहचाने। चुनाचे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो दूर से तशरीफ लाए तो हजरत खदीजा अपने मकान की छत पे बैठी हुई थी। आप अल्लाह ताला हमें मुझे आपको हम सबको लेकर जाए हरम शरीफ के बाबू सलाम से बाहर निकले, सफा और मरवा की तरफ जो दरवाजा है, जो सफा पहाड़ी के साथ दरवाजा है उसको बाबू सलाम कहते हैं। ये बाबू सलाम की तरफ से निकले तो आपको बाहर जो है वो तीन बड़े बड़े पोल नजर आएंगे, और जो पहला पोल है उल्टे हाथ की तरफ, ये पोल बिल्कुल अपनी लाइन से हट के लगा हुआ है। और बाजे हजरत ने कहा ये अलामत है, लेकिन मैं उन बाजे हजरत की बात नहीं कर रहा, शेख दूदा रहमतुल्लाह ताला अलैह जो कि अरब के बहुत बड़े मौर्रिख हैं और इसी तरीके से अरब के बहुत बड़े आलिम हैं मौलाना इलियास अब्दुल गनी, इनकी भी ये किताब है, शेख दूदा की तहकीक है। इनकी तहकीक के मुताबिक यहां ही वो घर था जिस जगह पर हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला मौजूद थी। 1973 या 75 के अंदर जब हरम की नई तामीर हुई, शेख शफाहत ने तामीर करवाई तो इस घर को मुनहदिम किया। पूरी एक तारीख है, आपको आज भी इंटरनेट पे इसकी तस्वीरें मिलेंगी, वरना हमारे हजरत ने किताबों में भी तस्वीरें लगाई हुई हैं। और शेख मक्की शेख अब्दुल अजीज काकी का जो मक्का मदीना म्यूजियम जो उन्होंने बनाया है उसमें भी उस घर की तस्वीरें मौजूद हैं जो बैते खदीजा रजी अल्लाह तआला था, और उसके अंदर वो मुसल्ला भी बना हुआ था, वो मेहराब भी बनी हुई थी जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा करते थे, जिस जगह हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला की पैदाइश हुई, और दीगर जो बनात थी उनकी पैदाइश की जगह मुतय्यन नहीं है, लेकिन वो घर जहां पर आपका तिजारत का सामान होता था, यानी जिस घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 28 बरस गुजारे वो इस मकाम पे मौजूद था। हजरत खदीजा उसकी छत पे बैठी थी दीगर हमराइयों के साथ, दीगर खवातीन के साथ, तो देखा एक बादल चलता हुआ आ रहा है। तो कभी ये बादल अजीब सा है कि आज तक हमने कभी देखा नहीं कि बादल इस तरह चलता हुआ आए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते हुए आए तो हजरत खदीजा ने देखा ये बादल तो इनके ऊपर चलता हुआ आ रहा है। फतहुल बारी ने भी लिखा है, और ये नाकाबिले इनकार बातें हैं जो इंतहाई मुस्तनद चीजों किताबों में लिखी हुई हैं, वरना मैं ऐसी बातें जिक्र न करता कि जो जिसमें कोई इनकार का एहतमाल होता। वो बादल चलता हुआ आया तो हजरत खदीजा ने अपनी हमराइयों से कहा कि देखो ये बादल किस तरह चलता हुआ आ रहा है। तो दूसरी खवातीन ने कहा नहीं ये तो इनके ऊपर चलता हुआ आ रहा है कि जहां जहां ये चलते हुए आ रहे हैं, इनकी ऊंटनी चलती हुई आ रही है, वहां वहां बादल इनके साथ साथ चलता हुआ आ रहा है। तो हजरत खदीजा ने एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा कि वापस जाएं, तो बादल वापस चलना शुरू हुआ। फिर दोबारा बुलाया तो बादल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वापस आया, और वापस आने के बाद हजरत खदीजा ने कहा कि भी आपने इंतहाई ईमानदारी से काम किया, लिहाजा आप काफिले के साथ रहिए, अपने घर मत जाइए। चुनाचे आप वापस गए तो देखा कि बदरी वापस जा रही है। रिवायात में आता है कि कसीर मिनर रिजाली हिकमतन, बहुत से मर्द ऐसे हैं जिनको तारीख ने हिकमत वाला शुमार किया है, लेकिन खवातीन बहुत कम हैं
जिनके पास अल्लाह ने हिकमत और दानिश ऐसी दी कि उन्होंने वक्त से पहले बड़े जलील कदर लोगों को पहचाना, जैसे कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी ने हजरत मूसा को एक मरतबा देखते ही पहचान लिया था कि अब्बाजान ये आदमी ऐसा है कि इसको अपने पास रख लेना चाहिए, कि इन्नहु कवियुन अमीन, कि ये अमानतदार है, कि एक नजर में देख के पहचान लिया था कि ये बंदा ऐसा है जिस पर एतमाद और जिस पर भरोसा किया जा सकता है। और उन्हीं में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हैं, जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं, और उन्हीं शाहकार खवातीन में एक नाम सईदना खदीजा रजी अल्लाह तआला का है कि जिन्होंने आपको देखते ही वक्त से पहले पहचान लिया कि आपके अंदर वो गोहरे खास है जो किसी आम फर्द में हो नहीं सकता। चुनाचे सईदना खदीजा रजी अल्लाह तआला ने आपको निकाह का पैगाम भेजा। बहुत सी बातें हैं, इतनी तफसीलात हैं कि शायद तीन चार जुमे इसमें भी निकल सकते हैं, लेकिन मैं मुख्तसरन जिक्र करता हूं। इसकी बुनियादी वजह जिक्र करने की यह है कि बहुत से मुस्तशरिकीन और मगरबी मुफक्किरीन इस नौयत के सवाल आम मुसलमानों के जहन में डालते हैं। हमारे पास तो नहीं, हमारा पाकिस्तान का माहौल है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा माहौल है, लेकिन बाहर के लोग जिनके जहन में गुंजाइश बन चुकी है वो अल्लाह के नबी के बारे में कुछ भी सुन लेते हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी भी सुन लेते हैं और बर्दाश्त भी कर लेते हैं, हंसते भी रहते हैं, तो उनका जहन इसको तो वो इस तरह की बात करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह किसने पढ़ाया था। ये अजीब सी बात है। असल में बात यह है कि हम लोग आमतौर पर निकाह का मसला नहीं समझते, हम ये समझते हैं कि अगर निकाह किसी ऐसे वैसे ने पढ़ाया तो निकाह ही नहीं होगा। हालांकि निकाह पढ़ाने का कोई भी मामला ही नहीं है, निकाह का ताल्लुक इजाब और कबूल का होता है। इजाब और कबूल हो जाए कि मैंने तुमसे निकाह किया, वो कहे मैंने कबूल किया, या मैंने तेरा निकाह अपनी बेटी से किया, वो कहे मैंने कबूल किया, ये है निकाह, असल ये है। अब कहलाने वाला कौन है इससे कोई ताल्लुक नहीं, कोई खुतबा पढ़ रहा है इससे कोई ताल्लुक नहीं है, कोई अल्लाह का नाम ले रहा है या नहीं ले रहा इससे कोई ताल्लुक नहीं है निकाह का। हाँ, ये बरकत की चीज है, मसनून चीज है कि खुतबा पढ़ लिया जाए, कुछ आयात पढ़ ली जाए, कुछ अहादीस पढ़ ली जाए, लेकिन निकाह इजाबो कबूल से, इजाबो कबूल एक हो सकते नया लफ्ज हो कि बस ये कहा जाए कि मैंने निकाह किया, हो गया मैंने कबूल किया और गवाह मौजूद हों। चुनाचे हजरत हमजा गवाह थे, हजरत हमजा गवाह थे, अबू तालिब गवाह थे, और असद बिन खुवैलद गवाह थे, और वरका बिन नौफल गवाह थे। बाज़ी रिवायत में है कि तीन लोगों ने वहां पर खुतबा पढ़ा, पहला खुतबा पढ़ने वाले अबू तालिब थे, दूसरा खुतबा पढ़ने वाले वरका बिन नौफल थे, और तीसरा खुतबा पढ़ने वाले असद इब्ने खुवैलद थे। बाज़ी रिवायत में यह है कि हजरत खदीजा के वालिद जिंदा थे और उन्होंने भी खुतबा पढ़ा, लेकिन ये रिवायत सही नहीं है, ये रिवायत कमजोर है। जो सही रिवायत है वो ये है कि हजरत खदीजा के वालिद जो है तकरीबन 10 साल पहले उनका इंतकाल हो चुका था, खुवैलद हजरत खदीजा के वालिद थे जिनका इंतकाल कई बरस पहले हो चुका था, लिहाजा वो निकाह के वक्त मौजूद नहीं थे। अलबत्त हजरत खदीजा के चचाजाद भाई वरका बिन नौफल मौजूद थे, और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब मौजूद थे। हजरत खदीजा ने खुद पैगाम में निकाह भेजा तो अबू तालिब हैरान रह गए कि भी हजरत खदीजा ने तो इतने बड़े बड़ों की पेशकश को कबूल नहीं किया, तो आप अली इस्लाम के लिए पेशकश जो कर दी है ये कैसे कर दी है। बहरहाल ये एक अलग मौजू है आपकी अजवाज के बारे में, इसके बारे में मैं इंशाल्लाह जिक्र करूंगा जब हजरत आयशा से आपका निकाह हुआ, हजरत सौदा से निकाह हुआ, फिर जो मुस्तकिल निकाह हुए 53 साल की उम्र में, इंशाल्लाह मैं उस वक्त जिक्र करूंगा तादुद अजवाज यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियां जो ये तो एक वाकया है। उसके बाद फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 वर्ष हुई तो उस वक्त काबतुल्ला की इमारत को दोबारा बनाया गया, और काबतुल्ला की इमारत को दोबारा बनाना ये एक बहुत बड़ा मरहला है, बहुत बड़ा मरहला है। यानी मौर्रखीन ने इसके ऊपर कई कई सफात, कई कई जिल्दे लिखी हैं कि काबतुल्ला की तामीर किस तरह हुई और कैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से इशारे हुए, क्योंकि हाथी वाला वाकया हो चुका था, लोग काबतुल्ला के करीब जाने से कतराते थे कि कोई भी इसका अगर पत्थर तोड़ेगा ऐसा ना हो कि उसके ऊपर अबाबील कंकर लेके आ जाए और उस बंदे को हलाक व बर्बाद कर दें।
ये डर था लोगों को, लेकिन दूसरी तरफ ऐसा हुआ कि कोई चिराग लेकर आई खातून और काबतुल्ला के पर्दों को उससे आग लगी और आग लगने से काबतुल्ला की दीवारें बहुत कमजोर हो चुकी थी। और फिर जो कोई भी आता था अपनी एक बड़ी चादर चढ़ा देता था काबे के ऊपर, जिससे दीवारों पर बहुत वजन था, उसके पत्थर जो है वो भुरना शुरू हो गए थे। तो बड़ी परेशानी हुई कि अरब जो है वो काबतुल्ला को दोबारा तामीर करें तो कैसे करें, क्योंकि अरब में जो तामीर होती थी वो पत्थरों से होती, वो मट्टी से तामीर होती थी और काबतुल्ला की तामीर पत्थरों से हुई थी। अब काबतुल्ला को दोबारा मट्टी से तामीर करना ये मुमकिन नहीं था कि भाई काबतुल्ला जिस तरह पहले तामीर है वैसे ही तामीर किया जाना जरूरी है, ये उनका मिजाज था। फिर उसके लिए बहुत से ऐसे काम थे कि इन्होंने काबतुल्ला में तब्दीली की। बतौर मिसाल इनके पास जितना फंड जमा हुआ था, जो हलाल का फंड था उसकी खास मकदार थी और जो दूसरा फंड था गरीबत वो ज्यादा था, तो ये तय हुआ कि हमने हराम का फंड काबतुल्ला की तामीर में नहीं लगाना। दूसरा ये तय हुआ कि हमने काबतुल्ला में छत डालनी है। पहले काबतुल्ला की जो तामीर थी वो इस तरीके से थी कि काबतुल्ला का जो दरवाजा था, ये दरवाजा आज काफी ऊंचा है, ये दरवाजा नीचे था और इस नीचे वाले दरवाजे के बिल्कुल बैक साइड पे सामने एक और दरवाजा था। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको लेके जाए, काबतुल्ला जब तवाफ करते हैं तो काबे के दरवाजे के दूसरी तरफ जाए तो वहां पर काबतुल्ला के एक और दरवाजे का निशान आज भी मौजूद है। कि निशान उस वक्त से रखा हुआ है कि यहां पर एक दरवाजा था। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया काश मेरी उम्मत पुरानी हो चुकी होती तो मैं काबतुल्ला को इब्राहिमी तामीर के ऊपर ले आता। तो ये दरवाजा नीचे और सामने वाला दरवाजा वो भी नीचे, लोग अंदर दाखिल होते काबतुल्ला के और दाखिल होकर नमाज पढ़ते और दूसरे वाले दरवाजे से निकल जाया करते थे। ये जो हतीम का हिस्सा है, ये हतीम का हिस्सा काबतुल्ला के अंदर शामिल था। आजकल हतीम थोड़ी बड़ी है, ये तकरीबन 11 फीट तक जो हिस्सा है ये काबतुल्ला का हिस्सा था और एक मेहराब टाइप काबतुल्ला यहां से बना हुआ था। जैसे आज हतीम की शक्ल है ऐसे काबतुल्ला की शक्ल थी। और ये जो टाइप जैसे हमारी मेहराब की टाइप बनी है, काबतुल्ला को इस तरीके से बनाया हुआ था और इस ये जो रुख है ये बैतुल मकदस की तरफ रुख है काबतुल्ला का। तो ये इस तरीके से तामीर काबतुल्ला की थी और इन हजरात ने काबतुल्ला की तामीर को तब्दील किया और बड़े अजीबो गरीब वाकयात उसमें पेश आए और कुछ ऐसी पर्चियां काबतुल्ला की बुनियाद से मिली कि जिनके ऊपर कुछ पैगामात लिखे थे जो इब्रानी जबान में थे और वो मिन जाने बिल्ला थे। कुछ यहूदियों ने उसके सही तर्जुमे किए, कुछ यहूदियों ने उसके गलत तर्जुमे किए, फिर उसकी बुनियादों तक पहुंचे और कुछ सब्ज रंग के पत्थर मिले। उसमें बहुत सी चीजें हैं, मेरी कोशिश होगी कि इंशाल्लाह आइंदा जुमे में इसके हवाले से जिक्र करूं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही किस तरह नाजिल हुई, किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने पैगंबर बनाया, इंशाल्लाह आइंदा जिक्र करूं। अल्लाह समझने के अमल करने की तौफीक अता फरमाए।